Thank you.
ईमान नहीं, तहकीकी ईमान। तहकीकी ईमान हासिल कैसे किया जा सकता है? तहकीकी ईमान कैसे हासिल किया जा सकता है? तहकीकी ईमान हासिल करने के लिए सबसे पहले इल्म व मारिफत जरूरी है। खुदा का तो बारे में उसके कलामियत के बारे में उतना नुकसान उसके अंदर
फरमाया इनके बड़े इनके भाई इनके विद्वान आलम इस्तेफार के अपराधी हुक्मरानों के आए का है लेकिन उनका तो कह रहा है कि जो आप लोग हैं वो दूसरों के घर में ही उनको आते हैं और दूसरे आते हैं मगर जमात और न होने की बिना पर जमात की बिना पर ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं जिससे इस्लाम रुसवा हो रहा है जिससे इस्लाम बदनाम हो रहा है अगर उन्होंने अक्ल का इस्तेमाल किया होता तो कभी यह दीन ले लोगे तो
हवाए नस को अकल का नाम दे देते हैं। अकल और है, हवाए नस और है, तो अकल का वही दर्जा हमारे यहाँ है जो दर्जा अंबिया का है, जो दर्जा पैगंबरों का है, जो दर्जा शरीयत का है। तो शरीयत का हुक्म है वही अकल का हुक्म है, जो अकल का हुक्म है वही शरीयत का हुक्म। दो शर्त है, पहली शर्त अकल आता, अकल आता अकल मार्शे नमारे वजूद के अंदर हमारी ताकतें हैं ना, एक ताकत का नाम है अकल, एक ताकत का नाम है नस का हमारा, लेकिन हमारा तो क्या हुआ है ना, होना यह है अकल हाकिम हो और नस महकूम, अकल हाकिम नस महकूम। मगर कभी कभी मामला उठा है, कभी कभी आजकल तो करीब उठा रहता है कि नस हाकिम हो जाता है, अकल महकूम हो जाती है। होना यह चाहिए था कि नस अकल के इशारे में चले, लेकिन हो यह रहा है कि अकल नस के इशारे में चलाई जा रही है। वो अकल जो हुज्जत है, वो अकल जो गरीब है, वो अकल जिसका हुक्म शरीयत का हुक्म है, वो अकल है जो आता गुलाम। अकल की बात नहीं हो रही है, आजाद इस्लाम में आजादी बहुत अहम है, इस्लाम में आजादी बहुत अहम हुर्रियत का दीन है, इस्लाम आजादी का दीन है, इस्लाम खुदा के सिवा किसी की गुलामी को बर्दाश्त नहीं। देखो कभी अपने को किसी का गुलाम न, क्योंकि अल्लाह ने तुम्हें आजाद बंदगी से भेज दी, हमदिया से भेज दी, गुलामी से भेज दी अल्लाह ने। उसके अलावा सबसे आजाद अजीजों जो अल्लाह के बंदे हो जाते हैं वो सबसे आजाद हो जाते हैं, और जो अल्लाह के आजाद हो जाते हैं वो सबसे गुलाम। वो आकल तो आता है।
हाकिम हो हमारे नफ्स के ऊपर। किसी ने इनाम में क्या पैसा दे रहा है, इंफॉर्मेशन मोदी साहब नहीं कह रहे हैं।
خدا کے خدا کون ہے؟ خدا وہ ہے جس کا مالک ہے، خدا وہ ہے جس کا مالک ہے، خدا وہ ہے جس کا مالک ہے، خدا وہ ہے جس کی ہر سانس اسی کی رہی ہے، اسی سے وابستہ ہے، خدا وہ ہے جسے اس کے حال کا بھی علم ہے، ماضی کا بھی علم ہے، مستقبل کا بھی علم ہے، اسے خود نہیں پتا اس کے حق میں اچھا کیا ہے، اس کے حق میں برا کیا ہے، اللہ جانتا ہے کہ اچھا کیا ہے برا کیا ہے، خدا وہ ہے جتنی اسے اپنے سے محبت ہے اس سے زیادہ خدا کو اس سے محبت ہے، خدا وہ ہے جس کا اپنا کوئی نفر نقصان نہیں ہے، وہ جو کہتا ہے کسی کے فائدے کے لیے کہتا ہے، اب بتا جی وہ اللہ کی بات ماننی ہے یا نہیں ماننی، اب اصل کا جواب کیا ہوگا؟ آپ اگر کہیں بول بھی تو حکم ہے تو یقین ہے عقل کہتے بھی نہ مانے، اگر اللہ کا حکم ہے وہ بھی ایسے اللہ کا حکم ہے یقین ماننا چاہیے، سلامات کریں گے ایمان معرفت کے ذرائع میں سے ایک ذریعہ عقل ہے، ایک ذریعہ انبیاء اور رسول و شریعت ہے، لیکن عقل کی یہ دو شرطیں ہیں، انبیاء کے ذریعے سے عقل کے ذریعے سے ہم کو آتے پتا چل گیا ہمارا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، جان لیا ہم نے، لیکن جاننے کا نام ایمان نہیں ہے، جان لینا ضروری تو ہے، علم و معرفت کے بغیر ایمان نہیں ہو سکتا، ایمان کی بنیاد علم پہ ہونی چاہیے، لیکن علم ایمان کے لیے کافی نہیں ہے، بہت سارے لوگ جانتے ہیں مگر مانتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو پورا یقین ہے جانتے ہیں مگر مانتے نہیں ہیں، قرآن مجید میں ایسے نمونے بھرے پڑے ہیں، جناب موسیٰ کو جب اللہ نے فرعون کے پاس بھیجا ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے، رب کی طرف دعوت دینے کے لیے بھیجا، جناب موسیٰ نے اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے چلے گئے، کیونکہ اسلام کا مزاج یہ ہے کہ جو بھی بات کہو وہ دلیل دے جا، اور مانگنی دلیل نہیں، ایسی دلیل جو کاٹے نہ کر سکے، ایسی دلیل جو کاٹے نہ کر سکے، وہ دلیل جو ہر شک و شبہ کو کاٹے، جسے موجودہ کہا جاتا ہے، جسے ہمارے لوگ کلام کی اصطلاح میں اسے موجودہ کہتے ہیں، نبی جب بھی آتا ہے اپنی بات جب رکھتا ہے دلیلوں کے ساتھ رکھتا ہے، براہین کے ساتھ رکھتا ہے، موجودہ پیش کرتا ہے، جناب موسیٰ علیہ السلام کے دربار میں آئے، پہلے جادوگری کا شبہ ہو رہا تھا، مقابلے کے جادوگر بلائے گئے، مگر جادوگروں نے اعتراف کر لیا کہ یہ جادو نہیں ہے، یہ جادو نہیں ہے، یہ تو پیر خدا ہے، یہ تو معجزہ ہے، اب سب کو یقین آ گیا کہ موسیٰ جو کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں، موسیٰ جو کہہ رہے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں، یقین نہ فرعون نہیں ہے، رب اللہ ہے، یقیناً موسیٰ اللہ کے نبی ہیں، اللہ نے یہ نبی بنا کر کے بھیجا ہے، بندوں کی ہدایت کے لیے موسیٰ آئے ہیں، گمراہ کرنے نہیں آئے ہیں، ان کے قدرتی ذرائع پہ قبضہ کرنے نہیں آئے ہیں، ان پر حکومت کرنے نہیں آئے ہیں، راستہ دکھانے کے لیے آئے ہیں، معلوم ہو گیا، یقین ہو گیا، مگر کیا مانگے، علم آ گیا، علم ہے اللہ میں ربوبیت کا، علم ہے موسیٰ کی حقانیت کا، ماننے کو تیار ہے، قرآن کہتا ہے فلما جاءتهم آیاتنا مبصرتا، جب ان کے پاس ہماری وہ نشانیاں آ گئی، وہ دلیلیں آ گئی جو ہر چیز کو آشکار کر دینے والی تھی، جو شک و شبہ کو دور کر دینے والی تھی، شک دور ہو
गलती होना तो आज भी है, वे कुछ लोगों के लिए हकीकत आश्कार नहीं है, जानते नहीं है, लाइव है, वे सफल और अगर न माने तो बात समझ में आती है, वो न माने तो बात समझ में आती है, लेकिन जिनके लिए सारी चीजें आश्कार हो गई है, हकानियत बात है, उसके बाद ही मानने को तैयार नहीं है। बल्कि जानते हुए पहचानते हुए हकीकत से आशनाई के बावजूद इंसान हक का इनकार कर देता है, मानने को तैयार। वजह क्या है? कुरान कौन बैठा जहां तो बिहार वो सही मना का बिल्कुल यकीन है, मगर इनकार कर रहे हैं, मानने को तैयार है। क्यों? जुल्म कल तक इंकार कर रहे थे, आज अगर मान लेंगे तो मुस्लिम जी हो गए, मुस्लिम जी हो जाएगी, यानी कल तक अलग से ना, ये कैसे मान लेंगे हम तक अलग, ये कैसे मान लेंगे हमारा बाप दादा अलग, क्योंकि बाप दादा के जमाने से होता आया है, चाहे कितने ही जमाने आ गए मानने को तैयार नहीं है, मान लेंगे तो हमारी कुर्सी खतरे में पड़ जाएगी, मान लेंगे तो हमारा सल्तनत खतरे में पड़ जाएगी, हमारी चौधराहट बंद हो जाएगी। नसीहत आज भी आपको मिलेगी, इधर के पीछे पड़े था डॉम बना रहा है, डॉम बना रहा है, डॉम बना रहा है, कुछ आपकी अमेरिका की आठ एजेंसियों ने मुतफिका तौर पर रिपोर्ट दे दी हुकूमत को कि ईरान का डॉक्टर उसके बाद मानने को तैयार हो गए। पाकिस्तान में इंकलाब की तहरीक चल रही, इंकलाब की तहरीक चली, हमारे सामने इंकलाब कामयाब हुआ, मैं उस अल्लाह का शुक्र है कि ये शर्फ हमें मिला कि हम तहरीक में शामिल। बहुत सारे उलमा तहरीक के मुखालिफ थे, इंकलाब के मुखालिफ थे, पता चले तहरीक चलती है तहरीक कामयाब नहीं होती है, चाहे वो कर्बला की तहरीक हो चाहे वो बंद की तहरीक, हर तहरीक को खून को लेना पड़ता है। भारत के बाद के लोग निर्भर होता है करते थे, शाही हुकूमत इतनी आसानी से छोड़ को नहीं सकती थी, गोलियों के भूखे के कितने 15,000 लोग मारे, साल भर में 80,000 अब उलमा कहते थे देखिए अच्छी बात है कि इस्लामी हुकूमत कायम हो गया, कोई मुखालिफ नहीं है, कुरान की बालादस्ती का कौन मुखालिफ हो सकता है, शरीयत की हुकूमत का कौन मुखालिफ हो सकता है, मुमकिन नहीं। इंकार नहीं है कि मुल्क का हालात में शाह की मजबूत ताकत है, इतनी बड़ी कोर्ट है, अमरीकियों की सरपरस्ती है, 80,000 अमरीकी एडवाइजर शाम की मदद करने के लिए मौसा इसराइल का जो है के अपराध मौजूद, सीआईए के अपराध मौजूद, इनके होते हुए आपके पास ले गया मुझे साहब के पास किसी भी अदालत आप कश्मीर से बंदूकों का मुकाबला करेंगे, आप कश्मीर से बैठ का मुकाबला करेंगे, आप मुर्शी बंद करके नारे लगा करके मिसाइलों का मुकाबला करेंगे, कैंप होकर धमकी देने के लिए आते थे, अपनी आंखों से देखा है 12 मुहर्रम अशर का वाकया, अब्दुल्लाह अब्दुल्लाह शिलाजी के घर के सामने मोहनी खड़ा कर बैठे हुए, धरना दिए बैठे हुए, टैंकों ने चार तरफ से आगे घेर दिया, धमकी दिया हट जाओ हट जाओ हट जाओ, वरना चला देंगे, मोहनी हटे नहीं, टैंकों की जंजीरों के पीछे आके पूरे छूट गए। हमारा हूँ किसी गर्दन के
मंदिर का पाठ नाफिज होना चाहिए, हम कुरान की इबादत सबको मान रहे हैं ना, बस आपका कहना था कि वो रिस्पेक्टर था, आप कुरान नहीं कर रहे बात है तो मानने का चाहिए ना, या कैसे मान किताब
तैयार है, दूसरे के पास देखो तैयार नहीं है, पहले तुम्हारे पास का तकाजा किया था होता रहना है। दावा जो है दलील के नहीं मानना चाहिए। पैगंबर दावा कर रहे हैं कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, ये किताब अल्लाह ने नाज़िल की है, कहते हैं दलील क्या है, दलील पेश करो, दलील मुजज़ा दिखाओ। अगर मुजज़ा दिखाए उसके बाद को कुरान ने ना चाहिए ना कहा मुजज़ा चाहिए, कहा मुजज़ा ये है चांद के जो रुपये करो आम खान की बस की बात तो नहीं है। हाँ सरदार ने चांद को बनाया है तो टुकड़े नहीं कर सकता है, बनाने वाला टुकड़े भी कर सकता है तो टुकड़े भी करता है, उसकी तो उलट है ना, चांद के जो टुकड़े ऐसा कर दो तो मान लूंगा। पैगंबर ने इसमें खुदा के इशारा किया टुकड़े हो गए, बाकी अभी नहीं माने। अरे क्या पता शायद आपको चश्मबंदी की हो, चश्मबंदी के फायदे होती है चांद के वाले हैं तो टुकड़े हैं तो वापस मक्के वाले भी ना देखेंगे, जहां जहां चांद दिख रहा है वहां वहां वाले देखेंगे कि दो टुकड़े, ये तो नहीं हो सकता है मक्के में दो टुकड़ा हो चांद एक टुकड़ा हो, ये तो नहीं हो सकता है। कल काफिला आने वाला है, अगर उन्होंने भी इस बात की तस्दीक कर दी तो हम काफिला आ गया। अब उन लोगों ने पूछा था ये बताओ कल रात उन लोगों ने कोई अजीब और गरीब चीज देखी, ये क्या करता
बच्चे को बताया बताया और आराम के हाथ हो आपको चार मतलब कौन पापा है। अच्छा कौन कर रहे हैं उनके पापा दिया किसी की वजह से पापा कह रहे बेटा कह दो पापा करते हैं। बच्चा क्या कहता है अंकल पापा कह रहे हैं कि हम घर में नहीं के बाद
انسان مفادات کی خاطر کو بتا رہا کیا کربلا میں لوگ جانتے ہیں امام حسین کو پہچانتے نہیں تھے کتنے صحابہ رسول اللہ کتنے صحابہ رسول اللہ بس خاموش تھے ایسا کبھی کبھی بولنے پڑتے ہیں جس وقت یزید کے سامنے امام حسین کا کٹا ہوا سر لگتا تھا یزید شادی جب ہم دربار شام میں لے جایا جا رہا تھا دیویوں کو
وہاں جہاں چار کو اس کی نصیب شرابیوں کا منتا وہاں علی کی لاڈلی کو لے جایا جاتا. زینب جانے سے انکار کر دیا میں نہیں جاؤں گی دربار میں. شراب زینب کا دیکھ کے لوگ ڈر گئے. ایک دفعہ ہمارا سجاد آگے بڑے ہوگی دربار آپ کو عالمین دینے کو عالمہ ہے کیونکہ ہم آپ کو تو بتایا جائے صاحب الزمان واجعلنا من صالحين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.